है ना, स्मूथ लग रहा है अभी। फिर पेशेंट से पूछेंगे। उधर वाला कोना जो निकला वो ये स्मूथ है, कम कर दें हम क्या, थोड़ा कम कर देते हैं। हाँ ये दांत नहीं सड़े। तो 6 महीना पड़ेगा ना। आप रहते कहाँ हैं? हम तो ऐसे मेरा घर है लखीसराय सूर्यगढ़ा। तेघड़ा। हाँ तेघड़ा कहाँ? नहीं सूर्यगढ़ा सूर्यगढ़ से, हाँ जानते हैं। जानते हैं तो विधायक जो है सूर्यगढ़ के ना, कौन कौन आपके यहाँ के फेमस एगो विधायक हैं? क्या सूर्यगढ़ा के कोई फेमस विधायक हैं? ये पढ़ना है 6 महीने से कम टाइम में करवाना सही बाकी है। 6 महीने तक करा देना सफिशिएंट है। कैविटी से रोकता है, अभी कैविटी बहुत होगा इनके दांत में। रेडियो कीमो का जो असर है उसके कारण होगा। कीमो नहीं दिया है, रेडिएशन थे। सर्जरी के बाद रेडियो ना, ठीक है। थोड़ा सा और बंद